नमस्कार साथियों। आज हम हाई कोर्ट एलडीसी 2022 के बारे में बात करते हैं। स्पेशली इसकी टाइपिंग के बारे में बात करेंगे। बहुत से विद्यार्थियों का इश्यू था कि टाइपिंग कितने नंबर की होती है, हिंदी या इंग्लिश में करनी होती है या एक जो लैंग्वेज होती है उसमें कर सकते हैं टाइपिंग, और बैक स्पेस काम करता है या नहीं करना, और पूरे से में से पूरे नंबर लाने के लिए कितने की स्पीड चाहिए, और वर्ड हाईलाइट होते हैं या नहीं होते, और ऑटो स्कॉलर होता है या नहीं होता है। इन सभी बिंदुओं पर बात करते हैं एलडीसी की टाइपिंग। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आरएसएसएमबी एलडीसी और जो हाईकोर्ट एलडीसी है उसकी टाइपिंग में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। इसमें आपके टाइपिंग नंबर की बात करें तो 100 नंबर की होगी टाइपिंग। इसमें आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों का ऑप्शन होगा, लेकिन इसके अंदर एक इश्यू है। यदि आप हिंदी में करना चाहो तो पूरी हिंदी में कर सकते हो। यदि आप केवल हिंदी में करना चाहो तो 10 मिनट आपको टाइप करना होगा हिंदी के अंदर। यदि हिंदी आप इंग्लिश भी करना चाहो तो केवल इंग्लिश नहीं कर सकते, आपको हिंदी भी साथ में करनी होगी। यदि आप इंग्लिश भी साथ करना चाहो तो हिंदी भी आपको साथ करनी होगी, यानी 5 मिनट हिंदी टाइप, फिर 1 मिनट का टाइम मिलेगा आपको, फिर 5 मिनट इंग्लिश टाइप। यानी हिंदी आप अकेली लैंग्वेज यदि करना चाहो तो केवल हिंदी कर सकते हो, इंग्लिश नहीं कर सकते। हिंदी करना चाहो तो 10 मिनट, और हिंदी इंग्लिश दोनों करना चाहो तो 5-5 मिनट, केवल इंग्लिश नहीं कर सकते। तो पहला इश्यू आपके लैंग्वेज का हो गया, यानी हिंदी अकेले कर सकते हो और हिंदी इंग्लिश। यदि इंग्लिश साथ में करोगे तो हिंदी 5 मिनट करनी ही होगी, ये मैंडेटरी है। 100 नंबर का होगा, 10 मिनट टाइम मिलेगा, या 5-5 मिनट कर लो या पूरे में हिंदी कर लो। मेरे हिसाब से आपको हिंदी इंग्लिश दोनों चूज करनी चाहिए। इसके बाद इसमें क्या होता है, 8000 की स्टॉक्स होते हैं, यानी 8000 की स्टॉक्स पर मिनट, यानी लगभग यदि आपकी 66 से 67 की स्पीड पर मिनट शब्द होंगे, यानी प्रत्येक मिनट के 66 से 67 टाइप कर सकते हो शब्द, तो आपके पूरे में से पूरे नंबर आ सकते हैं। चाहे हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, इतनी स्पीड हो तो आपके हिंदी में थोड़ी कम हो तो भी आ सकते हैं, लेकिन इंग्लिश के अंदर इतने 66 से 67 वर्ड पर मिनट होने चाहिए, तब पूरे में से पूरे नंबर आ सकते हैं। अब बात करते हैं बैक स्पेस की। बैक स्पेस हाईकोर्ट एलडीसी के अंदर बिल्कुल भी काम नहीं करता है, तो बैक स्पेस का भूल जाना। अब बात करते हैं वर्ड हाईलाइट की। वर्ड हाईलाइट की बात करें तो वर्ड हाईलाइट भी नहीं होगा एलडीसी, हाईकोर्ट एलडीसी की जो टाइपिंग होगी उसमें वर्ड हाईलाइट नहीं होगा। और ऑटो स्कॉलर, जैसे स्क्रीन पे जो शब्द दिखाई दे रहे हैं ऑटो स्कॉलर, यदि वो आपने टाइप कर दिए तो उस नीचे वाले शब्द टाइप करने के लिए आपको माउस के ज़रिए उसे ऑटो स्क्रॉल करना होगा। अपने आप ऑटो स्क्रॉल नहीं होगा, स्क्रॉल करना होगा आपको, यानी ऑटो स्क्रॉल भी आपके नहीं होता है। इसके बाद यदि बात करें तो यदि लाइन बीच में छूट जाए, सबसे बड़ा इशू यही है कि यदि लाइन छूट जाए, जैसे टाइप कर रहे हैं बीच की, जैसे ये टाइप कर दी तो ये छूट गई, फिर ये टाइप कर दी, तो इस लाइन का क्या होगा। तो इसमें लाइन छूट गई तो आपसे 3 से 4 शब्द है वो गलत माने जाएंगे, फिर अपने आप वो ले लेगा। यानी 3-4 शब्दों का आपको यदि लाइन बीच में छूट जाए तो घाटा होगा, और किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होगी। तो लाइन वाला इशू इस प्रकार होगा, यदि जैसे 1 लाइन या 2 लाइन छूट गई तो 3-4 शब्द गलत होने के बाद अपने आप वो पकड़ लेगा उसी अनुसार, तो गलती नहीं होगी। जैसे क्या 1 लाइन छूट गई तो पीछे जो टाइप करेंगे वो सारा गलत होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। 3-4 शब्द गलत होने के बाद वो सही लाइन है वो पकड़ लेगा। इस अनुसार आप टाइपिंग की तैयारी करते रहिए, और ज़्यादा बड़ा कोई इश्यू नहीं है। आप 100 में से 90 प्लस नंबर हर कोई ला सकता है 3 से 4 महीने की प्रैक्टिस के साथ। लेकिन आप प्रैक्टिस उसी अनुसार की है, जैसे बैक स्पेस यूज़ नहीं लेना है, वर्ड हाईलाइट यूज़ नहीं लेना है, और ऑटो स्क्रॉल यूज़ नहीं लेना है, इस अनुसार कीजिए। और ज़्यादा से ज़्यादा गलतियों से बचिए, धीरे टाइपिंग कीजिए लेकिन गलतियाँ नहीं होनी चाहिए, उतने ही आपके ज़्यादा नंबर आएंगे। यानी इस प्रकार तैयारी करते रहिए। धन्यवाद साथियों।